नमस्कार दोस्तों, हम साधना मौर्य आपका अपने ब्लॉग में स्वागत करते हैं। साधना मौर्य ब्लॉग में स्वागत करते हैं दोस्तों। और बना रहे हैं पीहू के लिए काढ़ा। पीहू को इस समय बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, तो उन्हीं के लिए जो है काढ़ा बना रहे हैं। उनको जो है आज 1 हफ्ता 10 दिन से आ रही है खांसी, और हम सोचे ऐसे काढ़ा बना बना के दे रहे हैं। हम सोचे ठीक हो जाएगा, लेकिन ठीक नहीं हो रहा है। आज पीहू के पापा से कहे कि सिरप मंगा के दे दीजिए। सिरप लाए नहीं, भूल गए। और अभी इतनी टाइम गए हैं कहीं बाहर, तो कहे हैं देखिए हो सकता है सिरप लाएं तो देंगे, पिला देंगे तो आराम मिल जाएगा। बिना सिरप आराम नहीं, क्योंकि खांसी इतना जो है आ रही है कि उसको जो है दुबली होती चली जा रही है। तो इसीलिए हम कहे काढ़ा बना दें, सोते समय काढ़ा बना देंगे, पी लेगी तो उसको कुछ राहत मिल जाएगा। तो वही काढ़ा बना रहे हैं। और दोस्तों, हमको भी कमर में आराम मिल रहा था। इस समय फिजियोथेरेपी भी कराने नहीं जा पा रहे हैं। और इस समय इतना भीड़ कुंभ का चल रहा है, इतना मौनी अमावस्या का इतना भीड़ है कि बाहर से इतने लोग आ रहे हैं, उतने पैदल चल रहे हैं, उतने बाइक वाले, उतने गाड़ी वाले। एक दिन हम लोग गए थे, पीहू के पापा गए थे लिवा के, इतना भीड़ थी कि हम लोग जो है गाड़ी गई किसी तरह, आधे रास्ते पे गए, गाड़ी निकल ही नहीं पाई। किसी तरह थोड़ा जगह मिला, गाड़ी लौटा पाए, लौटा के लेके चले आए। हम लोग जा नहीं पाए, तब से बंद भी हो गया। अब देखिए बुलाए हैं घर पे, कल से जो है घर पे आएगा, फिजियोथेरेपी करेगा, क्योंकि हमको दिक्कत हो रही है। 3-4 दिन से बंद हो गया है और हमको दिक्कत होने लगी है, फिर दर्द शुरू हो गया है और नहीं कवर कर पाएगा तो फिर से वही कंडीशन हो जाएगा। और इस समय शादी ब्याह का सीज़न चलने लगा है। सगाई 2 ठो पड़ी है घर में, एक सगाई घर में पड़ी है जो है एकदम घर में ही है, जेठ जी के लड़की की और एक ननद जी के लड़की की। दोनों गांव की लड़की की सगाई पड़ी है और दोनों में ही जाना अनिवार्य है, क्योंकि एक घर की ही सगाई है और एक जो है वो भी खासी है। दोनों में जाना अनिवार्य है, तो इसीलिए जो है सोच रहे हैं कि फिजियोथेरेपी करा लेते हैं और आराम मिल जाए तो इसके बाद फिर जाना आना हो जाएगा। तो हो सकता है एक जगह शादी पड़ी है, हो सकता है वहाँ भी जाना हो, तो इसीलिए सोच रहे हैं कि करा लेते हैं। घर बुला के थोड़ा जो है एडवांस लगेगा पैसा, लेकिन आराम तो मिल जाएगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी ज़्यादा। तो करा लेते हैं। और दोस्तों, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, आप लोग कमेंट करके बताइए कि हमारा जो है ब्लॉग कैसा लग रहा है। और जो है क्या हुआ, बनने में कितना टाइम लगेगा? बस हो गया है, थोड़ा सा और थोड़ा पक जाए। बहुत खांसी आ रही है। इनको खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है, इनको दिक्कत हो रहा है। अभी ये लोग सोए नहीं हैं, टूट जाएगा। बेटा टूट जाएगा आराम से। और ये लोग सोए नहीं हैं अभी, आप काढ़ा बना रहे हैं। आज जो है लोग ऐसे कुछ देर पढ़े, कुछ देर खेले, कुछ देर टीवी देखे, इन लोगों का ऐसे टाइम बीत गया। अब चल रहे हैं काढ़ा बनाएंगे, पिएंगे। मेरे लिए नहीं। आप नहीं पियोगे? नहीं, थोड़ा सा कल की तरह। कल की तरह पिला देना। थोड़ा सा देंगे, इसके बाद पी लेंगे।
फिर इसके बाद सोएंगे। पीहू हमारे दुबले हो गए हैं, खांसी आते आते एकदम से चेहरा उतर गया है उनका। हट जाना से। अरे देखना था वीडियो। मम्मी ये ग्रीन कलर का पॉइंट कहाँ से आया? ग्रीन कलर का पॉइंट पता नहीं क्यों आ जाता है, उस सब में आता है। वो वीडियो ऑन होता है ना तो आ जाता है। हाँ।